Bismillahirrahmanirrahim. Okay, you have to eat from this hand, right hand. Bismillah. ये मेरा पहला ईटिंग चैलेंज है, तो पता नहीं इतनी जल्दी लोग कैसे खा लेते हैं, खाया नहीं जाता। नहीं खाया जा रहा। मुश्किल है बहुत। कोई खा के देखो ना, 8 कप के खा के देखो, फिर पूछूंगा तुमसे एक बार। बहुत मुश्किल है। चैलेंज कंप्लीट। बाय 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 बाय।